अगर आपके पास एटमी धमाका हो तो आपको उसका दर्द महसूस नहीं होगा। नाज़रीन, माहिरीन के मुताबिक जब भी किसी जगह पर एटमी धमाका होता है तो उसके आस-पास वाले लोगों को उसका दर्द महसूस नहीं होता, क्योंकि दर्द महसूस होने से पहले ही इंसान इंतकाल कर जाता है। माहिरीन का यह कहना है कि अगर किसी जगह पर एटमी धमाका हो तो उसके इर्द गिर्द 500 फीट की दूरी तक जितने भी लोग मौजूद होंगे उनको दर्द महसूस नहीं होगा, क्योंकि जितनी देर में उनका दिमाग दर्द को महसूस करेगा उससे पहले ही वो इंतकाल कर चुके होंगे। खैर नाजरीन, यहां पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर आप पाकिस्तान में हैं तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर कोई एटमी हमला नहीं कर सकता। पाकिस्तान खुद एक न्यूक्लियर पावर मुल्क है, पूरी दुनिया का वाहिद ऐसा मुसलमान मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर पावर है। आप लोग इसके ऊपर क्या राय रखते हैं जरूर कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।